पापड़ी चाट बनाने के लिए हम सबसे पहले लेंगे एक कटोरी मैदा, आधा कटोरी सूजी और उसे टाइट गूंद लेंगे और आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। एक कढ़ाई में तेल गरम कर लेंगे मीडियम हीट पे और रोटी तक की तरह बेल लेंगे आटे को और एक ढक्कन की मदद से उसे गोल गोल आकार में काट लेंगे। इस तरीके से हमें राउंड राउंड काट लेना है और उसके बाद एक फोक के मदद से हमें उसमें छेद बना लेने हैं। देखिए सभी में ऐसे हम छेद बना लेंगे ताकि वो फूले ना। और अब हम इन्हें अलग कर लेंगे और इसे मीडियम लो हीट पे छान लेंगे। तब तक छानेंगे जब तक ये सुनहरा ब्राउन कलर ना हो जाए। ये देखिए ये ब्राउन कलर हो गया है। अब इसे निकाल लेंगे। बिल्कुल ऐसे ही क्रिस्प होना चाहिए हमारा पापड़ी, तभी सही पापड़ी चाट बनेगा। अब 2 मीडियम साइज़ प्याज बारीक काट लेंगे, 4-5 मिर्ची काट लेंगे और एक टमाटर बारीक काट लेंगे। मसालों में हमें लेना है भुने हुए जीरे और मिर्च का पाउडर, इमली का रस, चीनी को पानी में घोल के ले लेंगे, धनिया और मिर्च का पेस्ट ले लेंगे, दही ले लेंगे, नींबू ले लेंगे और धनिया फॉर गार्निशिंग और काला नमक ले लेंगे। सबसे पहले पापड़ियों को प्लेट में सजाकर एक आलू छोटा बॉइल्ड आलू छोटा काट करके उसके ऊपर स्प्रिंकल करेंगे और नमक स्प्रिंकल करेंगे टेस्ट के अनुसार। अब जो जीरा और मिर्च का जो पाउडर था उसको स्प्रिंकल करेंगे, प्याज डालेंगे, क्वांटिटी अपने हिसाब से ज़्यादा कम कर सकते हैं। टमाटर डाल देते हैं। अब डालेंगे इसमें मिर्च। अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हैं तो ज़्यादा मिर्च डालें, मैं ज़्यादा तीखा खाती हूँ, मैं ज़्यादा डालूँगी। अब डालेंगे इमली का रस जितना ज़रूरत हो जिसके हिसाब से, चीनी का रस और धनिया और मिर्च का पेस्ट डाल के नींबू स्प्रिंकल कर देंगे। अब दही डालेंगे अपनी ज़रूरत के हिसाब से, दही आप खाएँ उतना डालें। क्वांटिटी आप ऊपर नीचे कर सकते हैं अपने हिसाब से। अब ऊपर से डालेंगे बारीक सेव और हमारा पापड़ी चाट तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।